ये वाली लेग आप इधर रखोगे, बॉडी एकदम लूज रखोगे, बिल्कुल लूज। ब्रीद इन, हाँ, ब्रीद आउट, रिलैक्स है एकदम, बॉडी लूज। ब्रीद इन मैम, ब्रीद आउट, वेरी गुड। अपना सीधा इसको मोड़ोगे, ऐसे पकड़ोगे दोनों हाथों में हाथ, बॉडी एकदम लूज रखोगे, लंबा सांस लोगे, छोड़ोगे बाहर। इस टांग को ऐसे करोगे, लूज रखोगे बॉडी को, लंबा सांस लोगे, छोड़ोगे बाहर। अब आप मुझे लूज रखो बॉडी, दोनों लेग खोलो अपनी, एक लंबा सांस लो, छोड़ो बाहर, फिर से एक लंबा सांस लो, छोड़ो, बस लूज, आपको रिलैक्स। एक लंबा सांस लोगे मैम, छोड़ोगे बाहर।